नमस्कार दोस्तों, आज बात करते हैं टोरेक्स एपी। टोर्क कंपनी द्वारा बनाई जाने वाली टोरेक्स एपी खांसी में काम आती है। आपको सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी या गले में कफ जमा होना, खरखर रहना, नाक से पानी बहना, इन सब कामों में ये अच्छा वर्क करती है। और इसको 5 ml सुबह शाम लेने से बेहद अच्छा रिजल्ट मिलता है। बाकी आप डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से ले सकते हैं और ये इजीली आपको हर मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल मिल जाएगी। थैंक यू।